शहजाद एक छोटे से गांव का होशियार लड़का था। हमेशा मोबाइल और टेक्नोलॉजी में उसकी रुचि थी। लोगों के फोन ठीक करते करते उसने सोचा, अब अपना काम शुरू करना चाहिए। फिर क्या था? अपनी पुरानी साइकिल बेची, थोड़ी बचत जोड़ी और एक छोटी सी टेलीकॉम और मोबाइल रिपेयर की दुकान खोल दी। नाम रखा शहजाद मोबाइल पॉइंट। आज उसकी दुकान पर लाइन लगती है। सिम कार्ड हो या स्क्रीन चेंज, शहजाद सब कर लेता है, मुस्कुराहट के साथ है। लोग कहते हैं, भाई शहजाद का काम परफेक्ट है। सपने छोटे नहीं होते, सिर्फ हौसला बड़ा चाहिए। जा